बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। इस सर्दियों में आपने अहद कर लेना है कि एंटीबायोटिक्स से जितना हो सके दूर रहना है, ख़ुद भी और अपने घर के छोटे बच्चों को भी। एंटीबायोटिक्स का गैर ज़रूरी और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आपके जिस्म में जो फ़ायदेमंद बैक्टीरिया होते हैं उनको ख़त्म कर देता है, किल कर देता है, जिसकी वजह से आपका इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा डाउन होता है और मज़ीद बीमारियों का हमला होने का ख़तरा रहता है। मैं आपको बताऊंगी बहुत सादा सा और सिंपल सा नुस्खा, देसी नुस्खा, जो आप घर पे बनाएंगे और ख़ुद भी यूज़ करेंगे और अपने घर के बच्चों को भी करवाएंगे। छोटे बच्चे जो 2-2.5 साल से उम्र के बच्चे हैं, उनसे उस एज से कम बच्चों को एंटीबायोटिक किसी सूरत ना दें। ये कफ़ सिरप्स जो सर्दी, खांसी, बलगम, बुखार के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, ये जो एंटी एलर्जी प्रोडक्ट्स होती हैं, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट, वो 2 साल से कम बच्चों को किसी सूरत नहीं देनी चाहिए। आप देसी नुस्खे इस्तेमाल करें, घर में बनाएं और इस्तेमाल करवाएं अपने बच्चों को, ताकि आप बीमारियों से बच सकें। आइए देखते हैं कि इस नुस्खे को कैसे बनाना है। आइए आपको बताते हैं इस नुस्खे को बनाने का तरीका। 1 कप आपने शहद लेना है, किसी भी अच्छी क्वालिटी का। 6 आपने लेनी है लौंग, 20 से 25 काले मिर्च, इनको पीस लेना है। और 1 बड़ा चम्मच अदरक का रस आपने निकाल लेना है, फ्रेशली स्क्वीज्ड अदरक का रस आपने शहद में मिक्स करके ये सारी चीज़ें एक शीशे के जार में अपने पास स्टोर कर लेनी है। और आपने जो बड़े लोग हों, जो बड़ी उम्र के लोग हों, वो 1 छोटा चम्मच पानी में या वैसे डायरेक्ट खा लें, या नीम गर्म पानी में या अपने किसी कहवे में मिला के पी सकते हैं। और जो छोटे बच्चे हैं उनको 1/4 टीस्पून यानी 1 चम्मच का चौथाई हिस्सा आप उनके पानी में दे दें, वैसे उनको खिला दें, तो ये इंशाल्लाह बहुत ही इफ़ेक्टिव है। हर तरह की सर्दी, खांसी और बलगम इससे आपको बचाएगा। काली मिर्च, लौंग, अदरक का पानी और शहद। काली मिर्च जो है वो सांस का रुकने के जो मसाइल होते हैं उसमें हेल्प करती है। आपकी जो स्टफ़ी नोज़ होती है, नाक के अंदर जो रेशा रुक जाता है उसको बाहर निकालती है। आपके गले में जो रेशा बनता है उसको बाहर निकालती है और इन्फेक्शन से लड़ती है। इसी तरह लौंग जो है वो सांस की सोजिश को क्लियर करने में हेल्प करती है। और किसी किस्म का बॉडी में इन्फेक्शन हो, वायरल अटैक हो, उसको लौंग जो है वो हेल्प करेगी। इसी तरह अदरक जो है, इस सूरत हाल में जब मतली होने लगती है, हेडेक होने लगता है, जिन लोगों को रेशा होता है उनको फिर उसमें अदरक बहुत हेल्प करता है। और अदरक जो है वो आपके अंदर जो बलगम बन रहा है सर्दी में खांसी की वजह से, उसको बाहर निकालता है। और शहद तो अल्लाह ताला ने शहद के अंदर जो ग़िज़ाइयत रखी है कि वो गले की सोजिश, इन्फेक्शन सब के साथ लड़ता है और एक कुदरती तोहफ़ा है अल्लाह ताला की तरफ से। इन चीज़ों को जो मैंने अभी आपको बताई, इनको मिलाकर अपने एक शीशे के जार में आपने रख लेना है। और जो बड़े लोग हैं उनको 1 टीस्पून चाय में, कहवे में, पानी में या वैसे डायरेक्ट। और जो छोटे बच्चे हैं उनको आपने 1 छोटा चम्मच का चौथाई हिस्सा या वैसे खिला देना है या पानी में आपने उनको देना है, नीम गर्म पानी के अंदर। और इससे आप देखिएगा कि आपके ये तमाम स्टफ़ी नोज़, खांसी, नज़ला, बुखार, सर्दी का अटैक विदिन फ्यू आवर्स आप देखेंगे कि मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ या आपके बच्चे कर रहे हैं। तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और दुआओं में याद रखिएगा। मेरी अगली वीडियो तक और लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलिएगा मेरे चैनल को। बहुत जल्द मैं आपको एक और रेमेडी देने वाली हूँ, वो भी यकीनन सर्दियों से रिलेटेड है। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।